जानबूझकर पॉइजन देने से बिल्ली का दोस्त बंदर का तबीयत बहुत खराब हो गया था। अब बंदर दोस्त को अस्पताल ले जा रहा है। अस्पताल में जाने के बाद इसको होश आया। फिर इसे केला खाने का मन कर रहा था। बिल्ली दोस्त के पास पैसा नहीं था। फिर बिल्ली दोस्त गया। केला चुराने के लिए केले वाले ने बिल्ली को पकड़ने के लिए दौड़ा। बिल्ली दोस्त पकड़ा गया। फिर बिल्ली ने अपने बंदर दोस्त के बारे में बताया। उसने केला फ्री में बिल्ली को दे दिया। बिल्ली ने केला लेकर अस्पताल पहुंचा। तब तक बंदर दोस्त मर चुका था। अब बिल्ली दोस्त रोते रोते बंदर के कब्र तक पहुंचा और वहां पर रोने लगा। अगर आप लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करोगे तो बंदर दोस्त बिल्ली दोस्त के पास वापस आ जाएगा।